हाय एवरीवन, स्वागत है आपका फिर से हमारी एक और न्यू वीडियो में। तो गाइज यहाँ पे हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर में जो आपके JOIT पोस्ट कोड 817 के टाइपिंग टेस्ट हो रहे थे गाइज, उन टाइपिंग टेस्ट की कुछ स्टूडेंट्स के जो डेट थी उनमें बदलाव किया गया है। तो गाइज ये कौन से स्टूडेंट है, तो मैं आपको बता दूँ कि ये वही स्टूडेंट है जिनका जीनियन रीजन यहाँ पे रहा है। तो गाइज चाहे उनकी शादी हो, चाहे उनका कोई एग्ज़ाम क्लैश हो रहा हो, या फिर उनकी कोई मेडिकल ग्राउंड की कोई समस्या आ रही हो, तो गाइज उन्होंने अपना जो वो जेन्युइन रीज़न बताया है। और इसी रीज़न को देखते हुए यहाँ पे हमीरपुर बोर्ड ने उनकी जो वो एक अलग डेट जो वो दी गई है। तो चलिए गाइज कौन कौन से वो स्टूडेंट्स, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो वो स्टूडेंट है गाइज प्रियंका चंदेल। तो इसका जो पहले टेस्ट था टाइपिंग वो था 31 अगस्त 2021 को, एंड इसकी जो न्यू डेट है गाइज वो है 8 अगस्त 2021 को। तो नेक्स्ट है सूर्य भंडारी, ठीक है, इसका जो टाइपिंग था वह था 14/7/2021 को, जो कि हो चुका है। एंड गाइज बट इन्होंने ये वाली जो टेस्ट है वो नहीं दिया था, जो इनकी न्यू डेट पड़ी है वो है 8 अगस्त 2021 को। नेक्स्ट है शिल्पा। तो गाइज शिल्पा का भी था 17/7/2021 को, बट किसी कारण नहीं दे पाई, तो जेन्युइन रीजन रहा होगा कोई। तो इसका जो टेस्ट है वो 8 अगस्त 2021 को है। तो गाइज यहाँ पे जितने भी स्टूडेंट मैं आपको बताऊंगा इन सभी के डेट जो वो 8 अगस्त को रहने वाली है। जैसे नीशु, अंकुश शर्मा, साहिल कुमार, अक्षय कुमार शर्मा, दिनेश कुमार, वीरेंद्र कुमार, निखिल संधू, आदित्य चौहान, अनुज सिंह, पूजा शर्मा, रितिका ढियोलिया, सपना देवी, राम प्रकाश भारद्वाज, जितेंद्री, अंकित वर्मा, मनीषा ठाकुर, श्याम सिंह, पूजा शर्मा, राजीव शर्मा, राहुल कुमार, अंबिका शर्मा, विनोद कुमार, आकाशना, राजपाल, अमन शर्मा, शैलजा शर्मा, कोमल शर्मा, संजीव खान, दिनेश कुमार, पुष्पांजलि, प्रज्ञा, रीना सोनी, ज्योति, अर्चना, नीरज शर्मा, अनुज कुमार, सिमरन, सन्नी कुमार, पंकज कुमार, कुशल कुमार, सुनील कुमार, दीक्षा शर्मा, शुभम मेहरा, कविता देवी, आकृति शर्मा, पूजा, अरविंद, अविनाश कुमार, आकांक्षा राणा, मंजीत सिंह, सुमन कुमार, निशा शर्मा, सुरजीत सिंह, हिमानी ठाकुर, कांता देवी, अंजना देवी, ईशा, पूजा, प्रियंका शर्मा, मधुबाला, अमिता शर्मा, ईशान शर्मा, अविनाश कुमार, भूपेंद्र सिंह, इति शर्मा, पूनम कुमारी, पारस शर्मा, मनोज कुमार, राजेंद्र सिंह, सन्नी जायसवाल, नेहा कुमारी, अतुल शर्मा, अजय ठाकुर, मीनू कुमारी, वंदना कुमारी, संतोष कुमार, अंजू ठाकुर, मोहित कुमार, अशोक कुमार, अंशुल, विकास छगोत्रा, एंड दीपक मनकोटिया, कमलजीत, नरोत्तम दत्त और किमी गाइधीर, ठीक है। तो गाइस ये 87 स्टूडेंट्स हैं जिनकी नई डेट टाइपिंग टेस्ट की पड़ी है। तो इनकी जो डेट पड़ी, जिनके मैंने आपको यहाँ पे नाम बताए, इनकी जो टाइपिंग टेस्ट होने वाली है वो है 8 अगस्त 2021 को होने वाले हैं। तो गाइज अगर आपका भी गाइज कोई मतलब रीज़न रहा है, अगर आप भी किसी डेट को अपना एग्ज़ाम नहीं दे सकते टाइपिंग टेस्ट वाला, तो गाइज आप भी HPSSC हमीरपुर में जाकर अगर आप नज़दीक से हैं तो आप वहां बोर्ड में जाके संपर्क कर सकते हैं। नहीं तो गाइज आप उनसे बात कर सकते हैं कॉन्टैक्ट करके। तो आप भी अपना एग्ज़ाम जो है गाइज यहाँ पे आपकी एग्ज़ाम की भी न्यू डेट आ सकती है। तो गाइज ये थी एक महत्वपूर्ण सूचना जिसे आपके लिए बताना बहुत ज़रूरी था। आपको वीडियो कैसी लगी, उम्मीद है कि पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब